अस्सलामुअलैकुम टू माय ऑल फ्रेंड। आज जो मैं वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ वो है कंप्यूटर और पीसी की। तो आप अपने कंप्यूटर या पीसी में कैसे एक नया ग्राफिक कार्ड लगा सकते हैं अच्छी गेमिंग खेलने के लिए। तो चलिए चेक कर लेते हैं। ये मेरे पास एक ग्राफिक कार्ड है जो मैंने बाय किया है। तो ये HDMI वाला ग्राफिक कार्ड है। तो आज हम इसका रिव्यू करेंगे। ये चेक कर लें, ये ग्राफिक कार्ड है और इसे हम अपने कंप्यूटर में लगाएंगे और फिर उसके बाद इसका डिस्प्ले आपको चेक करवाऊंगा। तो चलिए चेक कर लेते हैं। सबसे पहले आपने इसका डोर ओपन करना है। ओपन करने के बाद ये मैं स्लाइडें आपको दिखा रहा हूँ कि इस स्लाइडों को यहाँ पे लगाना है आपने। तो ये मैंने स्लाइडें लगाई हैं अपने मदरबोर्ड में। तो इसकी फ़िटिंग आपने चेक कर लेनी है कि मतलब आप इसे ज़्यादा दबाना नहीं है, इसे कि बाद में ये ना हो कि आपकी ग्राफिक कार्ड लगाने वाली जो PCI होती है ना, वो ये पोर्ट होती है, ये ना ख़राब हो जाए। तो चलिए भैया ग्राफिक कार्ड मैंने लगा लिया है। तो उसके बाद चेक कर लेते हैं कि ये अभी मतलब सही तरीके से लगा नहीं है। तो आपने भी चेक कर लेना है कि आप एक अच्छे से तरीके से उसे ना मतलब फ़िटिंग करो। ये ना हो कि आप उसे ज़्यादा फ़िटिंग करो और बाद में वो ख़राब हो जाए। तो इसे आपने फ़िटिंग चेक कर लेनी है और आपने चेक करना है कि आपके जो मतलब उसके बाद उसकी फ़िटिंग अच्छे से हो गई है कि नहीं। तो ये मेरा HP का PC है। तो इसमें मैंने फ़िटिंग किया और ये इसका लॉक है। ये लॉक अच्छी तरह से लग नहीं रहा था, तो इसलिए मैंने ना उसे थोड़ा सा मतलब दबाया और उसके बाद फिर ये लॉक लगा है। तो चलिए चेक कर लेते हैं कि लॉक अच्छे तरह से लगा कि नहीं। अभी फ़िटिंग नहीं हो रही क्योंकि ये लॉक है ना। तो HP के ये सिस्टम का ये फ़ायदा है कि इसमें लॉक है, ऑटोमेटिक लॉक है। तो ये लॉक लगेगा तो तब ये PC भी चलेगा, नहीं तो PC भी एरर देता है। और क्या कहते हैं कि एरर आता है और उसके बाद क्या कहते हैं कि ये आपको अगर एरर दूर करोगे तो ये आपका PC भी चलेगा, वरना ये PC भी नहीं चलना। तो अभी तो PC फिटिंग कर रहे हैं, मतलब ग्राफिक कार्ड तो लग गया है। ग्राफिक कार्ड की कोई टेंशन नहीं है, ग्राफिक कार्ड तो लग गया। उसके बाद ये क्या कहते हैं कि उसका लॉक है और लॉक भी बस 1-2 मिनट ही लगते हैं, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता। आप इसे मतलब दूसरी साइड पे मतलब डाल लें और उसके बाद इसे आप PC को क्या कहते हैं कि लगाएं। उसके बाद इसकी फ़िटिंग आ जाएगी। तो आप चेक कर लें अपना ग्राफिक कार्ड फ़िटिंग हो चुकी है, फ़िटिंग हो गई है। तो फिर उसके बाद आप इसे इसका डोर मतलब इसका डोर बंद करें, डोर को लॉक करें। ये भी डोर भी इसका लॉक ही मतलब ये जो HP के PC इसमें ये फ़ायदा है कि आपको कोई भी चीज़ आपकी है ना, उसे आप डोर को लॉक कर सकते हैं। लॉक करने के बाद फिर आप इसे PC ऑन करें और फिर उसके बाद मैं आपको इसका रिव्यू देता हूँ। अपना HDMI का ये 1080 पिक्सल होती है और बहुत अच्छी मतलब परफॉर्मेंस करता है ग्राफिक कार्ड। तो मेरी सलाह है कि आप एक अच्छा ग्राफिक कार्ड बाय करो और उसके बाद उसे आप यूज़ करो। तो ये मैंने उसकी फ़िटिंग कर दी है और इसे हमने लॉक कर दिया है। और ये चेक कर लें कि ये हाँ ये इसका लॉक है। तो उसके बाद क्या कहते हैं कि लॉक करने के बाद तो ये है HDMI वायर। ये HDMI वायर ये न्यू जनरेशन है। आजकल HDMI आ रहा है हर मतलब चीज़ में, जो आज नई आजकल आ रही है। तो इसमें आप चेक कर लें, इसमें DFVI पोर्ट है, उसके बाद VGA पोर्ट है और HDMI पोर्ट है। तो चलिए हम HDMI पोर्ट लगा लेते हैं। मुझे लगता है कि दूसरी साइड है इसकी, उल्टी साइड से हम इसे लगा लेते हैं। तो ये देखें कि हमने PC में अपना कार्ड फिटिंग कर लिया है और उसके बाद क्या कहते हैं HDMI वायर भी लगा लिया। तो चलिए LCD पे जाते हैं, LCD में चेक कर लेते हैं कि इसका क्या कहते हैं ग्राफिक VGA हमने जो LCD में भी पोर्ट होती है ना HDMI की, तो आप HDMI पोर्ट में लगाएं उसे, LED में भी HDMI पोर्ट में लगाएं। तो चलिए चेक कर लेते हैं। हमने फ़िटिंग कर दी है ये LED में। तो उसके बाद LED ऑन करके देख लेते हैं और ये LED ऑन हो गई है। तो उसके बाद
इसका सेटअप ये, और इसका ये फ़ायदा है कि आपको इसमें बताया जाएगा कि ये कितने मेगापिक्सल है। और ये सोर्सिंग में जाएं, इसमें HDMI 1 HDMI 2, तो HDMI 2 में जाके हमने HDMI 2 में लगाई थी ना वायर, तो HDMI 2 में नो सिग्नल, वो सिस्टम थोड़ी देर बाद स्टार्ट होता है। तो चलिए ये आ गया है, ये है HDMI 1080 पिक्सल। हाँ, तो ये अपना ग्राफिक कार्ड शो हो चुका है, ये विंडो भी स्टार्ट हो रही है। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में बताइएगा, और लाइक और शेयर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो के लिए। और तो ये विंडो 8 हमारी चल पड़ी है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे बताइएगा कि मेरी वीडियो कैसी लगी। ओके, अल्लाह हाफिज़।